साल 2023 को विधानसभा चुनाव का साल बताया जा रहा है। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड के अलावा इसी साल मिजोरम, कर्नाटक, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान के विधानसभा चुनाव भी होने हैं। इसलिए सियासी लिहाज से ये साल काफी अहम है, क्योंकि इसी साल 9 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसे लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया आज नागालैंड, मेघालय और त्रिपुरा की विधानसभाओं के आम चुनावों की तारीखों का ऐलान करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। इन राज्यों में 3 विधानसभाओं का 5 साल का कार्यकाल मार्च में खत्म हो रहा है। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड यानी तीनों राज्यों की विधानसभाओं में प्रत्येक 60 सदस्य हैं और तीनों राज्यों में सरकार बनाने के लिए हर पार्टी के पास कम से कम 31 सीटें होना जरूरी है। त्रिपुरा में जहां भाजपा की सरकार है, वहीं मेघालय और नागालैंड में भाजपा गठबंधन से सरकार चला रही है। कुल मिलाकर ये चुनाव भाजपा के लिए साख का सवाल है, क्योंकि 2018 में मेघालय राज्य में कांग्रेस पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी, लेकिन बहुमत के आंकड़े से दूर रह गई थी, जिस वजह से नेशनल पीपल्स पार्टी और भाजपा की गठबंधन की सरकार बनी थी। वहीं नागालैंड में भी कुछ ऐसे ही देखने को मिला था, जहां 2018 के विधानसभा चुनाव से पहले सत्ताधारी नागा पीपल्स फ्रंट 2 टुकड़ों में बट गई थी, जिसके बागियों ने नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी बनाई। इसके बावजूद भी नागा पीपल्स फ्रंट पार्टी 26 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी, लेकिन ये पार्टी भी कांग्रेस की तरह बहुमत के आंकड़ों से दूर रह गई थी। चुनाव से पहले नेशनल पीपल्स फ्रंट ने भाजपा से गठबंधन भी तोड़ लिया था, जिसके बाद भाजपा और नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी ने मिलकर चुनाव लड़ा, जिसमें नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी को 18 तो भाजपा को 12 सीटों पर जीत मिली और अंत में ये दोनों पार्टी गठबंधन के साथ सत्ता में आई। माना जा रहा है कि त्रिपुरा और नागालैंड एक चरण, जबकि मेघालय में 2 चरणों में चुनाव कराया जा सकता है। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में भी इसी साल विधानसभा चुनाव होने की संभावना है। केंद्र शासित इस प्रदेश के विधानसभा को नवंबर 2018 में भंग कर दिया गया था, इसलिए जम्मू और कश्मीर में होने वाला ये चुनाव 2014 के बाद और आर्टिकल 370 को रद्द करने के बाद पहला चुनाव होगा।